अस्सलामुअलैकुम मेरे प्यारे और मोहतरम नाजरीन। आज का नुस्खा भी ऑन दी डिमांड है। प्यारे नाजरीन, आज का नुस्खा अफ़आल और असरात के लिहाज से गुदी है, यानी कि गर्म है। आज का नुस्खा जो है ये खुशक खांसी, अज़लाती दमा और इसके अलावा सीने की खुश्की को दूर करने के लिए बड़ा ही मुजर्रब और आज़मूदा नुस्खा है। प्यारे नाज़रीन, बहुत ही सिंपल सी चीज़ें हैं, इसमें कोई कुश्ता कोई धात नहीं है। होम रेमेडी भी है, घर पर बआसानी इसको बना सकते हैं। वो हजरात जो कि दमा की दवाइयाँ खा खा कर तंग आ चुके हैं, अक्सर डॉक्टर लोग तो स्टीरॉइड का इस्तेमाल करते हैं दमा को ठीक करने के लिए, जबकि दमा ठीक नहीं होता। तो प्यारे नाज़रीन, आज का नुस्खा अल्हम्दुलिल्लाह किसी किस्म का कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। इंशाअल्लाह पहली खुराक खाने से ही आपको अफाका होगा। तो प्यारे नाज़रीन, पहली रूटीन की तरह नुस्खा लिख कर रखा हुआ है, बाज़ार से ये आप ले आएँ। बहुत ही सस्ती चीज़ें हैं, इतना महंगा नुस्खा नहीं है। तो बाज़ार से लाकर आप इसको घर पर ही बआसानी बना सकते हैं। तो प्यारे नाज़रीन, नुस्खा की तरफ चलते हैं। फिलफिल स्याह पहली चीज़ है, दूसरी चीज़ है फिलफिल दराज, आगे है गोंद किक्कर, फिर है सौंफ, 7 मलट्ठी, 7 काफूर, 7 अजवाइन, मगज़ बादाम, सौंड, नुशादर ठीकरी, तेज़पात और अजवाइन। प्यारे नाज़रीन, तमाम चीज़ों की मिकदार मैंने लिख दी है। आप स्क्रीनशॉट भी लेकर इसको बाज़ार किसी भी पंसार स्टोर को दिखाया करें तो वो आपको ये चीज़ें बआसानी निकाल देगा। अगर आप इतनी मिकदार में बनाना चाहें हुक्मा लोगों के लिए तो वो ठीक है। अगर आप घर पर समझते हैं कि 1-2 मरीज़ों के लिए दवाई बनानी है तो आप इसकी मिकदार को आधा आधा भी कर सकते हैं। तो प्यारे नाज़रीन, तमाम चीज़ों का सफ़ू बना लें सिवाय 7 के, जैसे कि 7 मलट्ठी है, 7 काफूर है, 7 अजवाइन। इनको आपने अलग एक के बाद एक को दूसरी दवाई जो आपने सफ़ूफ बना लिया, उस सफ़ूफ के बाद यके बाद दीगरे आपने 7 डालने हैं। बाहर आप 7 नहीं मिलाएंगे। अगर आप ये 7 मलट्ठी काफूर और अजवाइन को बाहर ही मिला लेंगे तो ये पानी बन जाएगा। तो लिहाजा आपने यके बाद दीगरे 7 इसमें डालने हैं और इसको कूटते जाना है। वो सफ़ूफ जो आपने फिलफिल स्याह, फिलफिल दराज, गूंद किक्कर वगैरह जो आपने सफ़ूफ बनाया उसके अंदर आप ये डाल सकते हैं। फिर इस्तेमाल करने के लिए आप इसको किसी जार में महफूज कर लें। जितनी आपने 1 रत्ती से लेकर 4 रत्ती तक इसको आपने दिन में 3 बार इस्तेमाल करें और फ़ौरन ढक्कन लगा दें ताकि दवाई के असरात ख़त्म ना हों। क्योंकि इसमें 7 होने की वजह से अगर आप इसका ढक्कन खोल देंगे तो दवाई जो है वो सील हो जाएगी, ख़राब हो जाएगी, इसकी अफादियत कम हो जाएगी। तो मेरा नंबर नोट फरमा लें, 0343 416 7476। इंशाअल्लाह बहुत जल्द नई वीडियो नए इल्म के साथ हाज़िर होऊंगा। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़ मेरे प्यारे नाज़रीन।